देखिए दोस्तों, ओमान का आंधी और तूफान का भयानक मंजर। इतना ज़ोर से बारिश हो रही है कि रोड में आदमी बह जाए। रोड में देखिए कितना पानी बह रही है सब। इतना भयानक मंजर देख लीजिए बारिश का। एकदम बेजोड़ बारिश, पूरा पहाड़ ढक गया है। ये देखिए, पूरा रोड भर गया, पूरा पानी ही पानी।